25 ନମ୍ବର। ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତାନ୍ତ ସମ୍ଭବ ସୁଷମ ଦଶଭୁଜର ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାହୁ ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର କେତେ ଉତ୍ପନ୍ନ କରିବ? ଛୁଆମାନେ ଏଠି ଦଶଭୁଜ କହିଲା ମାନେ ବୃତ୍ତର ଡିଗ୍ରୀ କେତେ? 360 ଡିଗ୍ରୀ। ତ 360 ଡିଗ୍ରୀ ବା ସିଧା ଲେଖିବା ଆମେ 360 ଡିଗ୍ରୀ ବିଭକ୍ତ ଲେଖିଦେବି ମୁଁ କେତେ ଦଶଭୁଜ ଦଶରେ କାଟିବା ଶୂନ ଶୂନ କଟିଗଲେ 36 36 ଡିଗ୍ରୀ ହେଲା ଛୁଆମାନେ ଏହାର ଆନ୍ସର ବୁଝିଲ। ଏ 36 ଡିଗ୍ରୀ କେଉଁଠି ଅଛି? ଡି 26 ନମ୍ବର। ଗୋଟିଏ ସଂଖ୍ୟା ଏହାର ବ୍ୟୁତକ୍ରମ ଠାରୁ 3 କମ୍, ତାହେଲେ ଏହାକୁ ମାନେ ରାସାୟନିକ ସମୀକରଣ କଲେ କ'ଣ ନେବ? ଗୋଟିଏ ସଂଖ୍ୟା ତାର ବ୍ୟୁତକ୍ରମ ଠାରୁ 3 କମ୍, ଏହାକୁ ବନେଇବା ହେଲେ ଛୁଆମାନେ ଗୋଟିଏ ସଂଖ୍ୟା ଏମିତି ନେଇଛି ଏକ୍ସ ହେଲା, ଏହାର ବ୍ୟୁତକ୍ରମ 1/x ହେଲା। ଏକ୍ସ ଆଉ ଏହା ମଧ୍ୟରେ କ'ଣ ଗୋଟିଏ ସଂଖ୍ୟା ଏହା ବ୍ୟୁତକ୍ରମ ଠାରୁ 3 କମ୍ କୁହାହେଇଛି ନା? 3 କମ୍ କୁହାହେଇଛି ଠିକ୍ ସମୟ ଏଠି ଏଇ ଯେ 3 କମ୍ କୁହାହେଇଛି ହେଲା ନା? 3 କମ୍ କୁହାହେଇଛି ମାନେ ତାହେଲେ ଏଇ ସଂଖ୍ୟାଟା ହେଉଛି ଏହାଠାରୁ କ'ଣ 3 କମ୍, ତାହେଲେ ମୁଁ ୟାକୁ 3 ମିଶାଇ ଦେଇପାରିବି ହେଲା ନା? ବାବା ଆମକୁ ଅନ୍ତର ହେବ କେତେ 3, ଏମିତି ବି ଲେଖିପାରିବି। ଏବେ ଇଏ କରିବା ସମୀକରଣ ବନେଇବା ହେଲା ଦେଖା, ତ ଲସାଗୁ ନେବା ହେଲେ କେତେ ହେବ? ଇଏ ଏକ୍ସ ହେଲା ଲସାଗୁ ହେଲା ନା ଛୁଆମାନେ, ତାହେଲେ ଇଆ ସହିତ ଇଏ ଗୁଣ ହେବ କେତେ? ଏକ୍ସ ଇନ୍ କେତେ ହେଲା ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ତାପରେ ମାଇନସ୍ 1 ବଜ୍ରଗୁଣ କରିବା ଏଟା ପରେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 3 ହେଲା ହେଲା ନା? ଏବେ ବଜ୍ରଗୁଣ କରିବା ହେଲା ଛୁଆମାନେ ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ଆସିବ, ତାପରେ କେତେ ଆସିବ? ମାଇନସ୍ 1 ଆସିବ, ଆଉ ଇଆ ସହିତ ଗୁଣ କଲେ ବଜ୍ରଗୁଣ 3 ଏକ୍ ଆସିଲା। ଏବେ ସମୀକରଣଟା କ'ଣ ହେବ? ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ 3 ଏକ୍ସଟା ଆସିଲା ଏଠି କ'ଣ ହେବ? ମାଇନସ୍ 3x ହେଲା ନା? ଆଉ ଇଏ ଅଛି ମାଇନସ୍ 1 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0। ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 3x ହେଲା, ଆଉ ମାଇନସ୍ 1 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0 ହେଲା। ଇଏ କେଉଁଠି ଅଛି? ଏଇଟା ଦେଖି ପାଇଗଲେ କିଛି ସେଠି ଛୁଆମାନେ ବିତେ, ବାକି ଅନ୍ୟ ଗୁଡ଼ାକ କାହିଁକି ବୋଲି ତୁମେ ଜାଣିପାରୁଥିବ ହେଇଗଲା ନା? ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ପ୍ରଭେଦକ ଟି ହେଲେ ମୂଳଦେହ ସ୍ୱରୂପ କ'ଣ ହେବ? ଯଦି ଡି ସେମାନ ସେମ୍ ହେଇଗଲା ଛୁଆମାନେ ୟାର ତ ଏହା ହେଲା ମୂଳଦେହ ସମାନ ହେବେ ବାସ୍ତବ ଅସମାନ, ତାହେଲେ ବି ହେବ ଆଉ କିଛି ଦେଖିବା ଦରକାର ନାହିଁ ହେଲା ନା? 28 3x ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 2x ପ୍ଲସ୍ କେ ପ୍ଲସ୍ କେ ମାଇନସ୍ 3 ସମୀକରଣ ଗୋଟିଏ ମୂଳ ଅନ୍ୟଟିର ବ୍ୟୁତକ୍ରମ ହେଲେ ପରୀକ୍ଷାରେ ଏମିତି ପଡ଼େ ଛୁଆମାନେ ଗୋଟିଏ ମୂଳ ଅନ୍ୟଟିର ବ୍ୟୁତକ୍ରମ କହିବ, ତାହେଲେ ଗୁଣଫଳ ସୂତ୍ର ପକାଇଥିବ ଗଣିତ ହେଲା ମୂଳର ଗୁଣଫଳ। ଯଦି ଗୋଟିଏ ମୂଳ ଅନ୍ୟଟିର ଯୋଗଫଳ ପଡ଼ିଲା ଛୁଆମାନେ ତାହେଲେ ଯୋଗଫଳ ସୂତ୍ର ପକାଇବା, ତେବେ ଏମିତି କୁହାହେଇଛି। ଆଉ ମୂଳଦେହର ଯଦି ମୂଳଦେହ ପରସ୍ପର ବ୍ୟୁତକର୍ମ ହୁଅନ୍ତି ତାହେଲେ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ତ କଟିଯିବେ, ଏମିତି ଲେଖିପାରିବେ? ତାହେଲେ ମୁଁ ସିଧା ମୂଳଦେହର ଗୁଣଫଳ ମାନେ କେତେ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ମାନେ ଏକ ଲେଖିଥାନ୍ତି, ଛାଡ଼ ସେଟା ମୁଁ ଲେଖିବି ଆଗରେ ସି ବା ଏ ମୂଳଦେହର ଗୁଣଫଳ ସୂତ୍ର। ସି ମାନେ କିଏ ଛୁଆ? ସି ହେଲା ଇଏ, ଏ ମାନେ କେତେ ହେଲା 3, ତାହେଲେ କେ ମାଇନସ୍ 3 ବା 3 ଲେଖିବେ କେ ମାଇନସ୍ 3 ଏଠି କେ ମାଇନସ୍ 3 ବାଏ ଏଠି ଲେଖିବି କେତେ 3ଟା ଫୋଟ କରି ଲେଖିବେ 3/3 ଏମିତି ଲେଖିଲେ ହେଲା ନା? ଇଏ ତ ଏମାନଙ୍କ ପରସ୍ପର ବ୍ୟୁତକ୍ରମ ନା ହେଲା ନା? ତାହେଲେ 1/8 ଏମିତି ଲେଖିଥାନ୍ତି, ତାହେଲେ ଆଲଫା ଆଲଫା କଟିଗଲା, ତାହେଲେ ଇଏ ସମାନ କେତେ ହେଲା 1, ତାହେଲେ କେ ମାଇନସ୍ 3 ସମାନ କେତେ ଲେଖିବି 3। ଆଉ ଇଏ ବଜ୍ରଗୁଣ ହେବ ଛୁଆମାନେ କେତେ ହେବ? ତାହେଲେ ଇଏର ଆସିବ କେ ସମାନ ହେବ ଉତ୍ତର 3k କେତେ 3k 3 3k କେ ମାଇନସ୍ 3 ଏଇଟା ସରି ଏଇଟା ମୁଁ କେ ମାଇନସ୍ 3 ଲେଖିବି ଛୁଆମାନେ କେ ମାଇନସ୍ 3 ସମାନ ହେବ 3k 3 ହେଲା ନା? ଆଉ ଖାଲି କେ ସମାନ କେତେ ହେବ 3, ଆଉ ଇଏ ମାଇନସ୍ 3ଟା ହେଲେ କ'ଣ ହେବ? ଇଆଡ଼େ ପ୍ଲସ୍ 3 କେତେ ହେଲା 3 3 6 6 ହେବ ଏହାର ଆନ୍ସର ଅଛି ସେମାନେ କେଉଁଠି ଅଛି ଡିରେ, ଇଏ ହେବ ଏହାର ଆନ୍ସର ହେଇଗଲା। ଆଶା କରେ ତୁମମାନେ ବୁଝିପାରିଥିବ ନାହିଁ ହେଇଗଲା ଛୁଆନା। ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା ଫାଇଭ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 6x ପ୍ଲସ୍ 3 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0।
समीकरण गुणात्मक विलोमी मूलद्वय परस्पर गुणात्मक विलोमी हेले सीर मान के प्रश्नटा भी गुणात्मक विलोमी थी ना जगात्मक जगात्मक विलोमी थी ना गुणात्मक विलोमी थी परस्पर व्युत्क्रम एका कथा चाह मैंने ये गुणात्मक विलोमी जहाँ जगा व्युत्क्रम मध्य अच्छे है ना यहाँ मन रखा दरकार ये लिखिदे व्युत्क्रम जहाँ व्युत्क्रम है जहाँ गुणात्मक विलोमी मध्य यहाँ मन रखा दरकार चाहिए गुणात्मक विलोमी भी है ना गुणात्मक विलोमी ता मन रखि तेल पूर्वाटर जो प्रश्न था ये भी सही रकम प्रश्न ये भी गुणात्मक विलोमी कहुच मैंने ना मान मैंने व्युत्क्रम तेल पुणी एक हे है ना सीरो मन कर आलफा एंड बीटा पकेबा आलफा एंड बीटा सी गुणधर मूल मूलधर गुणफल सी बाय ए सी बाय पाँच तेल यहाँ मुझे सीधा लिखी एक तेल सी बाय ए सब डायरेक्ट करेंगे छुआ मैंने केते लिखी एक हे कहीं व्युत्क्रम है ना ये तो सी को सी नहीं अच्छी आ जगार पांच अच्छे है ना ए सामान के सी को सी अच्छी है सी रान के आए जगह सी बा ए थ्रो पाँच हे ए थ्रो पाँच हे है ना सी बा ए ना तेल के सी सामान हम पाँच सी सामान हम पांच है छुआ पांच कौटी अच्छे ये सी एन प्लस एम एस वन एन माइनस टू यहाँ एस एन दौरे सूत्र पकड़ लंग एस एन सूत्र है ना कौटी पकेबा एस एन सपोज इड पकोचे एस एन सूत्र कौन छुआ मैंने आगर मुझे कही एन बाय टू है ना दे टू ए प्लस कौन एन माइनास वन इंटु कौन डी यह सूत्र है ए बी सी ए कहवा को पड़ो ए किए है ए तो वन ए सामान तो एन और डी सामान काढ़ से मैंने डी सामान कते हे द्वितीय पद रु ये बी कर एन माइनास वन रु एन गल के माइनास वन तेल डी सामान है माइनास आसीगला तेल ए सामान एन डी सामान माइनास वन ये बाहर करवा तेल ये करें छुआ मैंने एन बाय टू ये तो तेल सेमती कहीं रू एला के एन तेल टू एन हे है ना छुआ मैंने एन माइनास वन एन तो एन ही हे एन तो एन हे माइनास वन भी लिखा आ डी जगार लिखी माइनास वन है छुआ मैंने एमती का लिखी बाहर करवा पुणी एटी एमती का हे ये लिखी एन बाय टू लिखी है छुआ एन बाय टू एबी के लिखे छुआ मैंने ये टू एन को टू एन ही लिखा एवं माइनास वन सहित जब आम एन गुण करदेबू छुआ माइनास एन होना आ माइनास वन सहित जब आम माइनास वन गुण कर प्लस वन होगा छुआ एवं ये आम पाठ आस तेल एन बाय टू आसला टू एन रुन के एन है ये प्लस वन ये हे आंसर एन इन टू एन प्लस वन बाय टू है ना ये आसा चाहिए कते सी हे यार आंसर कौन कह एक दुई तीन चार एपी एपी रस मूल्य के गण संख्या एन पर्यत गण संख्या समान चित्र आम कौन जानसु एन एन टू एन प्लस वन बाय टू है ना तेल दस टी गण संख्या समान चित्र रखा एन एन टू एन प्लस वन बाय टू सूत्र है कौन एन इंटु एन प्लस वन बाय टू ये फर्मूला एन के दस दस के मिसब एक एगार विभक्त दुई तो दुई के दुई दुई पंचान दस एगार पंचान के पंचावन तेल पंचावन हम यार आंसर जो 55 और कौट लिखा है एटा ए रे लिखा है छ
समांतर अनुक्रम तीन सात एगार पंद्रह केतोटी पदर जगफल है माने एसएन समान है चार छः या तो सूत्र पकड़ा पड़ो समान गोटे मुद्रा को दुई थर टच कले फल कैसे दुई थर कले टू टू पार टू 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 पार टू मैंने चार मैंने अति कम कौन फल टी पाइबार संभवता के दु थर आसब तीन थर आसब ते थ्री बाय फोर हम कैसे अच्छे थ्री बाय फोर थर्टी फोर नंबर एस एक सैंपल स्पेस इ घटना हुए तेज पी ऑफ इ के सैंपल स्पेस इ एक घटना हुए तेल कौन है हम इ बाय एस कौन लिखा इ बाय एस इला जाना आज वर्षा होबार संभवता है जीरो पॉइंट सेवेन फाइव तेल न होबार वन रुपयोग करवा मैं जीरो पॉइंट टू फाइव ये वन रुपयोग कले कि थर्टी सिक्स प्रदूषण नियंत्रण प्रमाणपत्र बिना गाड़ी चलाइबा प्रथम थर पर के ये कराइला कते देवा पड़े कते देवा पड़े छो मैंने छत्तीस नंबर दु हजार टाँह देवा पड़े सैंतीस टाँह प्रदूषण प्रमाणपत्र बिना गाड़ी चलाइबा द्वितीय थर जदि कराए पारंपरिक केत मस जेल भोगा पड़े थर्टी सेवेन नंबर छोना दुईमास तीन मस चारस छा चारिमास बहुत देखीदेव यहाँ ट्राफिक नियम खिलाफ कारी का द्वारा धरा पड़ती आर टी ओ द्वारा डेफिनेटली सीसीटीवी तो छाड़ पुलिस साधारण लोक बीन है थर्टी नाइन ए बी सी सदृश पिक्यूआर पिक्यूआर त्रिभुज परिसीमा षाठी आसनी और क्षेत्रफल एकाशी पिक्यूआर रिसीमा आसी गले यार क्षेत्रफल के प्रश्न तेल दुटी त्रिभुज परिसीमा दिखाई आ क्षेत्रफल भी दिखाई पिक्यूआर परिसीमा अशी है यार भी देखें कौन करवा छा मैंने जेहेतु ये दुज सदृश होगा तो दुटा त्रिभुज क्षेत्रफल दिखाई ना मुझे एमती लिखिपारे ना आगे मुझे लिखी दुटा त्रिभुज सदृश ना ए सी आदृश तेल मुझे एमती लिखिपर ए बाय पी क्यू कहीं ए सी तो पी क्यू हाँ दरकार सदृश हो ना ना सामान दुईटा परिसीमा के जहाँ है षाठी दुटा दे गोटे अशी चार पी क्यू आर देसी अशी चार ठीक है ना तो षाठी व्यक्त अशी लिख लिखे सिक्सटी बाय एट्टी लिखी है शून शून काटिदेव है दुई त्री छ दुई चौ आठ तीन व्यक्त चार ए सामान अति कम्रे तीन आ पी सामान पी क्यू सामान अति कम्रे चार जानी मुझे कौन कहुच मैंने एम क्षेत्रफल हूँ जनकार है केशी कह से मैंने ए बी सी एकाशी दिखाई एकाशी तेल यार एवं मुझे ये लिखिपारि के मोर ए बाय पी क्यू है थ्री बाय फोर ये थ्री ये फोर है तेल मुझे लिखी थ्री बाय फोर सामान मुझे लिखिपर थ्री बाय फोर बाहुर वर्ग हुए ना अनुरूप बाहुर वर्ग हुए सामान क्षेत्रफल अनुपात है कौन अनुरूप बाहुर वर्ग ये तो प्रथम तो एकाशी दिखाई ए बी सी रे दिखाई एटा एकाशी एकाशी तेल मुझे लिखी एकाशी ए बी ए ना लिख ली मुशी सपोज यार ना कार यार ना होगी एवं मुझे समाधान करवा तीन रूप के छ मैंने न लिखी है ना आ चार के लिखी नुह कि सामान मुझे लिखे नौटा भल कर लिखी छ मैंने ये लिखी एकाशी ये व्यक्त एक्स है ना न के न नुआ एकाशी है षोलो नुआ के शह चौरास है तेल एक्स मैं कैसे हे मैंने आ गोटे त्रिभुज मैंने पी क्यू रे एक सौ चौरास हे एक चौरास वर्ग सेमी के सीटा छो मैंने डी रे अच्छे तेनाली डी हे यार आंसर
ये है चालीस नंबर छ मैंने पी क्यू है छ्यूआर है आठ सेमी ए बी सी ए बी है नौ सेमी पी क्यू आर सदृश ए बी सी है बी सी मूल्य कैसे तेल पी क्यू आर तो दुईटा दे नौ दे दुटा सदृश तेल छा ए बी सामने किए दुटा त्रिभुज बनइबे एपटे छा मैंने ये बनाऊे दुटा त्रिभुज ये जी आम ए बी सी त्रिभुज नाम कल ये है बी ये सी ये है पी क्यू आर ये पी ये क्यू ये आर तेल ए बी सी तो किए हे पी क्यू ये दुईटा सारा ए बी और पी क्यू दिखाई है ना नहीं मग ए बी दिखाई है पी क्यू दिखाई है ए बी पी क्यू सामान लिखिपर के बी सी बा क्यू आर ये कच्चा मैंने बी सी ये बी सी हूँ ना तो बी सी तो क्यू आर हम तेल आराम से मैं लिखिपर है ना लिखी कौन छो मैंने एपटे लिखे ए बी बाय पी क्यू सामान मु लिखिपारि बी सी मगे बी सी बाय मु लिखिपारि पी आर बी सी तो क्या सामान हम ये बी सी ना बी सी तो क्यू आर सामान हम बी सी बाय क्यू आर बी सी बाय क्यू आर किंतु छ मैंने ए बी बाय पी क्यू रैल्यू दिखाई ना ए बी के ए बी है तो न तले ए बी जगह मुझे लिखी कैसे न ये लिखी मुझे न लिखी डिवाइड क्यू आर देखिए कैसे छो मैंने आठ तले मुझे लिखी कैसे आठ लिखली आठ है ना सर पी क्यू पी क्यू सर ए पी क्यू कैसे सर पी क्यू कैसे दिया पी क्यू दे पी क्यू देखिए छ ए जगह मैं छः आठ ना छः मैंने छः लिखे एट लिखे कैसे छः लिखे है ना एवं क्यू आर भी तो दिखाई ना क्यू आर भी दिखाई तेल मुझे बी सी को बी सी लिखली क्यू आर दिखाई ये लिख सी आठ दिहला ये है न ए बी लिखली आए है छाला एमती का एवं काटवा है दुई रट दी आमको दुई त्री छ दुई चौ आठ है तीन के तीन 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 नौ आउ तीन चौ है बार कत मैंने बार ट्वेल्व ट्वेल्व हम यार आंसर ये एक तेईस नंबर ए बी सी त्रिभुज पी क्यू आर सदृश।